केज से उड़ गया हमारा बर्ड। दोस्तों, जैसे ही हम कॉलोनी में छत पर आए और अपने बर्ड्स को दाना देने के लिए हमने उसके दाने के कटोरे को बाहर निकाला और उसके अंदर गाइस में दाना भर ही रहा था। उतनी देर में हमारा बर्ड जो है केज के अंदर से देख सकते हैं किस प्रकार गेट खुला छूट गया था। तो उसने अपनी तरकीब लगाई और वो कॉलोनी के अंदर उड़ गया दोस्तों, और बाहर निकलकर इस तरह से पिंजरे पर चिपक गया, आप देख सकते हैं। और फिर मैंने सोचा कि इसको पकड़कर अब अंदर करना पड़ेगा। देख सकते हैं चारों ओर कॉलोनी के अंदर ये डंडी पर बैठ रहा था। अब इसे वापस से इसके केज में डालना था दोस्तों हमें। तो फटाफट से हमने जाला जो है निकाल लिया इसको पकड़ने के लिए, और बहुत देर की मशक्क़त के बाद आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसको दीवार के पास जाकर पकड़ लिया दोस्तों। और उसके बाद इसको इसके केज में हमने जैसे ही डाला तो देख सकते हैं अब ये जाकर तुरंत से ही मटकी के अंदर चला गया, और मटकी के अंदर जाकर ये फीमेल के साथ बैठ गया। फीमेल ने